coordinator Dr. Sachin Kumar to initiate the awareness by introducing the much spoken and much talked about term anti-Delhi. Chief Warden sir, Director SCRIT and Program Coordinator Dr. Gautam, it is a privilege to stand here before you today to introduce an event that is crucial for the safety and well-being of every student in our university, which is the Anti-Ragging Awareness Mahotsav 2024. This Mahotsav is not just an event, it is a movement that seeks an eradication of the toxic practice of ragging from our institution and ensure that our campus remains a place of learning, growth and respect. As we gather here today, it is impossible not to remember the tragic case of Aman Kajru, who was a young and promising medical student whose life was ruthlessly cut short by the terrors of ragging. In March 2009, Aman, who was just 19 years old, was brutally assaulted by his seniors at Dr. Rajendra Prasad Government Medical College, Himachal Pradesh. This incident escalated into a brutal act of violence, ultimately leading to Aman's untimely death. It was a wake-up call, reminding that ragging is not just a minor infraction, it is a grave violation of human dignity, a criminal offense, an act that can destroy lives. In the wake of Aman's tragic death, the Honorable Supreme Court of India took decisive action to curb the meanness of ragging. The court's strict guidelines made it clear that ragging would no longer be tolerated in any form and anywhere in the country. These guidelines mandate that every educational institution must take proactive steps to prevent ragging, including strict enforcement of anti-ragging regulation, establishment of anti-ragging committees, anti-ragging squad, and the creation of mechanism for students to report incidents of ragging safely and confidentially. Further, University Grant Commission also stepped in and issuing comprehensive regulations aimed at eliminating ragging from the educational institutions. These regulations require institutions to conduct regular awareness program and maintain constant vigilance. The UGC's guideline emphasized that ragging is not a trivial matter, it is a serious offense that can lead to severe penalties, including eviction from the institution and criminal prosecution. It is with this context that we are gathered here today for the Anti-Ragging Awareness Mahotsav 2024. This Mahotsav is more than just a series of events, it is a call of action, it is our collective responsibilities to ensure that what happened to Aman Kajru never happens again in any institution. The anti-ragging celebration is about educating students, faculty and staff on this danger of ragging, empowering victims to speak out and fostering a campus culture where respect, kindness and safety are the utmost. Throughout this awareness, we will engage in various activities for the next 6 days, which is starting from today until 18 August. It is an opportunity for us to come together, share our experiences and work towards a future where every student can pursue their education without fear. Thank you, and I encourage each one of you to participate actively in the event of ARAM 2024. Together we can make a difference. Together we can ensure that our campus remains a heaven for learning and growth. Jai Hind. Thank you very much. To continue the series, now I would like to invite Program Coordinator Dr. Yogendra Gautam sir to discuss about the events that are scheduled to be held throughout this week of celebration or Mahotsav. Swatiji, respected dignitaries on dais of the dais, and dear students, very warm good afternoon to all of you. As per the UGC guideline and
dynamic leadership of our Vice Chancellor Professor Sangeeta Shukla Madam, our Chaudhary Charan Singh University is celebrating this anti-racking awareness Mahotsav on a large scale during 12 August to 18 August. This Mahotsav is celebrating organizing with the help of organizing by Preparatory Board, with the help of all respected head of departments, students, and we have highly support from engineering section, Sri Manish Mishraji and his team, all the staff and administration of the university. We have various kind of activities during this week. Let me tell you briefly. As today we have orientation program, and it's coordinated by Engineer Praveen Kumar from SCRIT, Dr. Swati Sharma ji, and Dr. Swati Singh. On 13 we have logo designing, poster making, competition we have, and event coordinators are Dr. Pradeep Chaudhary ji, Department of Aesthetics, Professor Alka Tiwari Madam, Department of Fine Arts, and Dr. Swati Madam, SCRIT. On 14 August, we have short film and documentary movies for awareness to students. UGC have provided some movies based on anti-racking. So all the movies will be shown by Professor Prashant Kumar, Tilak School, Department of Mass Communication, and Dharvinder Pratap, Department of Genetics and Plant Breeding, and Dr. Manigar, Department of MBA. On 16 August, we have cues and slogan and will be coordinated by Professor Sanjay Kumar, Department of Psychology. And also we have the same day essay writing competition, and this will be hosted by, organized by Dr. Bhavna Singh, Department of English, and Dr. Anju Singh, Department of Hindi. And all the similar, these activities and events will be organized in different hostels and will be coordinated by Professor Bindu Sharma Madam, Department of Zoology, Dr. Saru Kumari, Department of Mathematics, Dr. Dushyant Kumar Chauhanji, Department of Zoology, and Dr. Praveen Kumar, Department of SCRIT. And जो 17 अगस्त है हमारा, उसमें एक एंटी रैकिंग जागरूकता रैली का आयोजन किया गया है 2 बजे, जिसको लीड करेंगे अपने कैंडिडेट्स के साथ डॉक्टर अनिल कुमार यादव जी, डिपार्टमेंट ऑफ फिजिक्स, 2 बजे, जिसको डिपार्टमेंट ऑफ फिजिकल साइंस से चलकर परिसर के विभिन्न स्थानों से होते हुए अटल सभागार तक ये रैली पहुंचेगी. All faculty members, staff members, and students are cordially invited in this rally. And for these events, we have already created a Google form and circulated among all the students through the head and coordinators of the departments. Single Google form, all the events are given that. Please fill this. And very important thing, our certificates will be given to all the winners. There are first, second, and third position each and every event. And also we have a consolation prizes. And good thing, we are also providing the certificates to encourage the student, every participants. So please feel and participate in this festival. And one also thing, we have a selfie point just in front of this Atal Sabhagar. So please click a photo of your face. And this will selfie point will move throughout the event location throughout the week. So these are the information. So for campus harmony, zero racking, and although it's a pleasure to inform you that although we have no case of racking so far. So I think big clapping to the university administration, Dr. Board, Honorable Vice Chancellor, and faculty and students of this university. So let us hands and let's join the hands and make CCSU campus racking free. Thank you so much. मेरे सभी साथी एंडियन स्टूडेंट्स, जैसा कि आप ने आज ये इवेंट ज्वाइन किया है,
तो मेरा यही कहना है आपका एज ए डीन स्टूडेंट वेलफेयर के नाते कि आपको अपने छोटे भाई बहनों की हेल्प करनी है। रैगिंग से तो कोई मतलब ही नहीं है, रैगिंग का तो बहुत हो गया बात, रैगिंग का तो हमने जिक्र ही नहीं करना, लेकिन उनकी हेल्प करनी है, हेल्प इन मायने में करनी है कि जो भी नया स्टूडेंट एडमिशन लेता है उसके बहुत सारे डाउट्स होते हैं, वो बहुत सारी चीज़ों से डीमोटिवेट होता है। जैसे आज ही एक छात्र मेरे पास आए थी, उसने बीए ऑनर्स साइकोलॉजी में प्रवेश लिया है और वो आज उसको कैंसिल कराने के लिए आ गई। मैंने उससे पूछा बेटा क्यों कैंसिल करा रहे, तो उसने कहा कि सर यहाँ पे इंग्लिश तो पढ़ाया जाता है जो मेरे से नहीं होगा। तभी मेरी एक एमएससी की स्टूडेंट्स आ गई अपना कुछ काम दिखाने के लिए, मैंने उससे कहा कि बेटा तुम कौन से बोर्ड से पढ़े हो, कि यूपी बोर्ड से। तो मैंने उसको बताया कि देखो जब ये सर्वाइव कर सकती है, एमएससी फाइनल में है, तो तुम अभी एडमिशन लेने से पहले ही क्यों डिमोटिवेट होकर जा रहे हो। उसके फादर भी साथ थे, मैंने कहा कि तुम थोड़े दिन क्लासेस करो, तुम्हारे ये डाउट सब दूर हो जाएंगे कि हमें इंग्लिश में नहीं पढ़ा जाएगा। मैंने कहा आप कॉलेज में भी जाएंगे वहाँ पर भी आपको जो पीजी की बुक्स हैं वो इंग्लिश में ही मिलेंगी, पढ़ना आपको फिर भी इंग्लिश में ही है, तो उसको जो आप एक दूरी बनाना चाहते हो उसको क्यों ना ख़त्म करो दो। तो ये काम आपको भी करना है कि जो अपने नए स्टूडेंट्स आए हैं, जो अपने नए साथी आए हैं, अगर वो किसी बात से डिमोटिवेट हो रहे हैं तो उनको मोटिवेट करना है, क्योंकि ये आपके साथ भी हुआ होगा। ठीक है, धन्यवाद। प्रोग्राम थ्रो सम पीपीटी, दिस पर्टिकुलर काइंड ऑफ प्रेजेंटेशन कंप्राइज टू पार्ट ऑफ दिस प्रेजेंटेशन। ड्यूरिंग फ्यू स्लाइड्स आई विल ट्राई टू लेट यू नो समथिंग अबाउट योर यूनिवर्सिटी, समथिंग अबाउट चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी मेरठ। आफ्टर दैट फ्यू स्लाइड्स आई विल स्पीक ऑन एंटी रैगिंग अवेयरनेस प्रोग्राम। सो लेट अस स्टार्ट अबाउट द यूनिवर्सिटी। In this particular slide, you are seeing two personality. The very first are Honorable Chancellor. हिंदी में कई बार बच्चे नहीं जानते हैं, कुलाधिपति, ये भी कई बार जानना होता है। कुलाधिपति जो हमारे प्रदेश की माननीय राज्यपाल होते हैं, वो ही by default आपके विश्वविद्यालय की चांसलर होती हैं, जिनके निर्देशन में विश्वविद्यालय चलता है। तो यूनिवर्सिटी के फर्स्ट ऑफिसर के नाम पे नाते मैडम ऑनरेबल चांसलर श्रीमती आनंदीबेन पटेल जी। उसके साथ साथ एक्सट्रीम राइट पे आप एक फोटोग्राफ देख रहे होंगे, यू नो ऑल वेल मैडम इज सिटिंग ओवर हियर, प्रोफेसर संगीता शुक्ला, जिनकी लीडरशिप में हम सब ये काम कर रहे हैं और विश्वविद्यालय अपनी रैंकिंग से लेके नए नए कोर्स शुरू करना हो या MOUs करना हो या नेटवर्किंग करनी हो या किसी भी फील्ड में एक्सेल करना हो, ऐसा नेतृत्व ऐसा निर्देशन मैडम वाइस चांसलर दो ऑफिसर हम लोग के यहाँ पे हैं। उनको हिंदी में कुलपति के नाम से हम लोग जानते हैं। यूनिवर्सिटी सभी बच्चों को पता भी होगा, देखते भी होंगे, ओल्डेस्ट यूनिवर्सिटी है वेस्टर्न उत्तर प्रदेश की। 1965 में यूनिवर्सिटी शुरू हो गई थी और अभी ये 6 जिलों को कैटर करती है। 6 जिलों के छात्र छात्राएं यहाँ पढ़ने आते हैं, माने वहाँ पे हमारा पढ़ने तो कोई भी आ सकता है, वो हमारा कार्य क्षेत्र है, वहाँ हमारे महाविद्यालय हो सकते हैं। महासाकुम्भरी यूनिवर्सिटी बनने से पहले ये एरिया 9 डिस्ट्रिक्ट का था, 3 जिले महासाकुम्भरी यूनिवर्सिटी में चले गए हैं, तो अभी 6 डिस्ट्रिक्ट को हम लोग कैटर कर रहे हैं, माने 6 डिस्ट्रिक्ट में हमारे अनेकों महाविद्यालय हैं और उन महाविद्यालयों की संख्या भी अगर आप जानेंगे वो भी लगभग 700 से ज्यादा है, पहले वो 1000 से ज्यादा थी। आपका कैंपस एक लस ग्रीन कैंपस आप देखते ही हैं, घूमते हैं, क्लीन एंड ग्रीन कैंपस है और लगभग 222 एकड़ ऑफ लैंड में फैला हुआ है। दीज आर द ऑफिसर्स ऑफ द यूनिवर्सिटी। चांसलर मैडम को मैंने आपको बताई दिया है, ये वो ऑफिसर्स हैं जो आपको राउंड द क्लॉक अवेलेबल होते हैं यूनिवर्सिटी के अंदर, वो लिस्ट यहाँ पे है। वाइस चांसलर, रजिस्ट्रार, द कंट्रोलर ऑफ एग्जामिनेशन, द फाइनेंस कंट्रोल ऑफ द यूनिवर्सिटी, डायरेक्टर एकेडमिक्स, डीन स्टूडेंट वेलफेयर DSW, प्रोक्टर, डायरेक्टर रिसर्च एंड डेवलपमेंट एंड चीफ वार्ड, ये ऑफिसर यूनिवर्सिटी में हमेशा आपके साथ काम करने के लिए होते हैं।
This is all about the major achievements of our university. इस स्लाइड को ध्यान से आप लोग देखेंगे, बहुत सारा डेटा मैंने एक ही स्लाइड में यहाँ कंपाइल करने की कोशिश की है. मेजर रिसर्च अचीवमेंट यहाँ पे दिखाए हैं, मेजर स्पोर्ट्स अचीवमेंट्स यहाँ पे दिखाए हैं, और थोड़ा सा यूनिवर्सिटी का प्रोफाइल भी दोबारा बताने की कोशिश की है. नंबर ऑफ फैकल्टीज की अगर हम बात करते हैं, कई बार छात्रों को ये भी बड़ा कन्फ्यूजन रहता है कि फैकल्टी क्या है. वो डिपार्टमेंट पूछते हैं तो भी फिजिक्स लिखेंगे, फैकल्टी पूछते हैं तो भी फिजिक्स लिखेंगे. तो आप लोग जान लें आपके यहाँ फैकल्टी सात हैं, माने फैकल्टी ऑफ साइंस, फैकल्टी ऑफ आर्ट्स, फैकल्टी ऑफ एजुकेशन, फैकल्टी ऑफ लॉ, फैकल्टी ऑफ फिजिकल एजुकेशन भी हम लोग बना रहे हैं. माने इस तरह आपके यहाँ 7 फैकल्टी माने संकाय, केवल हिंदी में भी हम बात करते हैं फॉर्म आपका होता है, तो संकाय हमारे यहाँ 7 संकाय विश्वविद्यालय में है. और नंबर ऑफ प्रोग्राम माने बहुत सारे प्रोग्राम्स हैं, और आप नंबर अगर देखेंगे 136 प्रोग्राम हम लोग रन करते हैं इंक्लूडिंग कॉलेजेस. ये सारा डेटा कॉलेजेस के साथ भी है. और कैंपस में टोटल नंबर ऑफ फैकल्टी मेंबर्स हम लोग के पास मोर देन 236 टीचर्स आर रियली एंगेज विद यू फॉर योर टीचिंग एंड रिसर्च. नंबर ऑफ स्टूडेंट्स लगभग 6000 के आसपास का आंकड़ा हमारा इस बार हो जाएगा. लगभग 6000 स्टूडेंट्स हमारे कैंपस में हैं. और अगर पूरे स्टूडेंट्स की हम बात करते हैं इंक्लूडिंग कॉलेजेस, तो वो डेटा लगभग 6 लाख के आसपास का है कि 6 लाख स्टूडेंट्स को हम लोग पढ़ाते हैं रेगुलरली. अभी अगर हम बात करें, देखिए कोई भी हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन के लिए दो चीजें बड़ी महत्वपूर्ण होती हैं, एक टीचिंग और एक रिसर्च. टीचिंग में हम लोग एक्सेल कर रहे हैं, सब पता है, मैडम यहाँ बैठी हैं, उनका भी नेतृत्व इस तरह का रहता है कि सब चीजें ठीक हैं. उसके साथ साथ रिसर्च में अगर आप देखें, क्योंकि हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन के लिए जितना टीचिंग महत्वपूर्ण है उतना ही महत्वपूर्ण रिसर्च भी है. तो उस दृष्टि से आप देखें लगभग 30% पब्लिकेशन हमारे फैकल्टी मेंबर्स और रिसर्च स्कॉलर्स का वो मोर देन 5 इंपैक्ट फैक्टर के जर्नल्स में है. अभी ये इंपैक्ट फैक्टर जैसी नाम या टर्म आपके लिए नहीं होगी, बट अभी से आप समझेंगे जानेंगे तो आगे आपको काम आएगी. इंपैक्ट फैक्टर ऐसे कुछ टर्म्स हैं, आप देखिएगा सर्च करिएगा बाद में, जो रिसर्च की क्वालिटी को बताती है कि आपकी रिसर्च किस तरह के जर्नल्स में, किस तरह के आपके पब्लिशर्स के साथ पब्लिश हुई है. उसके साथ साथ माने इंपैक्ट फैक्टर एक होना, दो होना, तीन होना बड़े गर्व की बात होती है. एंड यू विल सरप्राइज, इंपैक्ट फैक्टर जीरो होना भी अच्छा होता है. माने जीरो इंपैक्ट फैक्टर वो भी इंपैक्ट फैक्टर होता है, माने वो जर्नल कम से कम लिस्टेड है, उस लाइन में खड़ा है जिसका इंपैक्ट फैक्टर आ जाएगा. उस दृष्टि से अगर आप देखें 2, 3, 4, 5 इंपैक्ट फैक्टर अच्छे होते हैं, हमारे फैकल्टी मेंबर्स और स्टूडेंट्स के रिसर्च पेपर मोर देन 30 इंपैक्ट फैक्टर के जर्नल्स में है, ये आप देख सकते हैं. उसी के साथ साथ एच इंडेक्स होता है रिसर्च की कैटेगरी में, वो एक्सीलेंट कैटेगरी में हम लोग के पास है. और हमारा एच इंडेक्स लास्ट 5 ईयर का 43 है, जो स्टेट यूनिवर्सिटी के लिए एक एक्सीलेंट कैटेगरी में हम लोग का आता है. एवरेज साइटेशन, ये टर्म भी आप देखेंगे, माने आपने रिसर्च की कहाँ पे वो साइट हुई है, किन लोगों ने उसको पढ़ा है, कहाँ पे किसी पेपर के लिए उसको साइट किया है, उस एंगल से 11.4 साइटेशन इज रियली वेरी हाई साइटेशन फॉर आर रिसर्च. सो दिस इज ऑल अबाउट द क्वालिटी रिसर्च कंडक्टेड बाय आवर टीचर्स और फेलो कॉलीग्स एंड रिसर्च स्कॉलर. उसी के साथ साथ नैक A++ आपका विश्वविद्यालय है ही, और उस नैक A++ में भी यहाँ ये रियलाइज करने की बात है कि 4 के स्केल पे आपका एक्रेडिटेशन होता है आउट ऑफ 4. एंड यू विल सरप्राइज टू नो कि आउट ऑफ 4 आपके यूनिवर्सिटी का CGPA 3.66 है 4 के अंदर. और यहाँ पुणे कई बार बातें होती हैं, और मैडम कई बार कहती भी हैं कि अब ये बात पुरानी हो गई है, बट मुझे लगता है कि पुरानी बातें भी इतिहास होती हैं, और इतिहास को भी दोहराना चाहिए, बताना चाहिए, अपने बच्चों को बताना चाहिए. ये 5 साल के लिए होता है, और आपकी यूनिवर्सिटी का CGPA 3.66 है, A++ यूनिवर्सिटी आप हैं, उसमें मैडम वाइस चांसलर का बहुत ही एक तरह से महती भूमिका रही है, बड़ा इंपॉर्टेंट रोल रहा है. उन्होंने दिन रात हम लोग को काम करा के एक करके ये ग्रेड अचीव किया है. और
माने यूनिवर्सिटी की जो उपलब्धियां थी उनको हम लोग बता नहीं पा रहे थे, उनको हमारे सामने लेके आए, तभी ये ग्रेड ए प्लस प्लस हम लोग के पास है। उसी के साथ साथ नेक्स्ट मैंने लिखा है क्लेरिवेट अवार्ड। अपने आप में ये अवार्ड भी वर्ल्ड वाइड ग्लोबली बड़ा इंपॉर्टेंट अवार्ड है, और आपको जान के बड़ा हर्ष होगा कि आपका चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी अंडर स्टेट यूनिवर्सिटी क्लेरिवेट रिसर्च साइटेशन अवार्ड में नंबर वन है, जहां लगभग 450 स्टेट यूनिवर्सिटी होते हैं पूरे देश में। 450 यूनिवर्सिटी में आपकी यूनिवर्सिटी नंबर वन पे है रिसर्च साइटेशन में। तो मैंने अभी बताया था कि साइट आपकी रिसर्च साइट होती है कि नहीं होती है, उस दृष्टि से आप देखिए। उसी के साथ साथ प्रोफेसर स्वरूप कुमारी हमारी मैथमेटिक्स में है, वुमेन इन रिसर्च कैटेगरी में सी इज एट द टॉप इन द कंट्री एंड सी रिसीव्ड वुमेन इन रिसर्च अवार्ड अंडर दिस क्लेरिवेट अवार्ड। इसको क्लेरिवेट और बैक ऑफ साइंस दोनों मिलकर देते हैं। लास्ट ईयर MBRA और इंडिया टुडे के रैंकिंग में हम लोग अपने प्रदेश में थर्ड नंबर पे थे, और जब हम कहते हैं कि प्रदेश में थर्ड नंबर पे थे तो ये भी हमें जान लेना चाहिए कि कितने विश्वविद्यालय उस लाइन में खड़े थे जहां हम थर्ड में थे। 5 थे तो थर्ड में थे कोई बात नहीं है, आप हो सकते हैं, बट अगर लगभग आपके मोर देन 35 यूनिवर्सिटीज हैं आपके प्रदेश में और वहां तीसरे नंबर पे हैं तो ये डेटा मायने रखता है। उसके साथ साथ अंडर गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी हम लोग एक पेटेंट IPR में इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट में पेटेंट की हम लोग बात करते हैं, वहाँ सरप्राइजिंगली हमें भी उम्मीद नहीं थी आपका विश्वविद्यालय पूरे देश में चौथे नंबर पे है लास्ट ईयर के डेटा में। और यहाँ मैं आपको ये भी बता दूं कि चौथे नंबर पे 4 विश्वविद्यालय हैं देश के, उन 4 में जो 3 विश्वविद्यालय हैं जब मैंने उनका नाम पढ़ा आई रियली सरप्राइज, उनमें JNU है, यूनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद है, यूनिवर्सिटी ऑफ मद्रास है, और आपका चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी भी चौथे नंबर। इस साल हम लोग पेटेंट फाइलिंग में, क्योंकि लास्ट ईयर मैडम का थोड़ा सा ऑब्जर्वेशन या अगर मैं अपनी भाषा में कहूँ डंडा थोड़ा टाइट था, तो हम लोग चौथे नंबर पे थे, इस बार नेक हो गया है तो अभी फाइलिंग में हम लोग 5वें नंबर पे आ गए हैं। इस बार 2024 का अगर आप डेटा देखेंगे तो पेटेंट फाइलिंग में आपका विश्वविद्यालय अभी भी अपनी जगह बनाए हुए है और अभी भी वो 5वें नंबर पे है 2024 में, वो मैंने लिखा नहीं है। उसके साथ साथ एक QS रैंकिंग होती है, माने पूरी दुनिया में हमारा स्थिति क्या है, हम कहाँ है। QS वर्ल्ड रैंकिंग में साउथ एशिया में आपका विश्वविद्यालय 219वें नंबर पे है। फिर वही कि आपको ये भी जानना है कि 219वें नंबर पे हैं कितने विश्वविद्यालय में 219वें नंबर पे हैं, लगभग 6000 विश्वविद्यालयों की यहाँ पे रैंकिंग होती है, उसमें आपके नंबर 219 है। उसी के साथ साथ खेलों में 2023 में 24 का प्रदर्शन हमारा अच्छा नहीं था, तो इसलिए मैं बड़ा फ्रेंकली आपको 23 का ही दिखा रहा हूँ अभी। 23 में हमारा प्रदर्शन बड़ा अच्छा था, खेलो इंडिया में आपका विश्वविद्यालय नंबर वन पे था आपके प्रदेश में UP में, और उसके साथ साथ पूरे देश में 17वें नंबर पे था। और एक लास्ट मैंने रैंकिंग लिखी है सिमैगो इंस्टीट्यूशन रैंकिंग, ये भी बहुत महत्वपूर्ण रैंकिंग है, यहाँ साइंस के रिसर्च पब्लिकेशन को ज़्यादा वो किया जाता है और एल्सेवियर साइंस एक पब्लिशर है वो इसको कंसिडर करता है, वहाँ भी आपकी यूनिवर्सिटी का प्रदर्शन। लास्ट ईयर हम लोग 66वें नंबर पे थे और इस साल माननीय कुलपति महोदय के निर्देशन में हम लोगों ने काम किया और ये रैंकिंग 31 पायदान चढ़ के हम लोग 35वें नंबर पे आए। और ये भी मैं आपको बता दूं, मैंने खुद इस डेटा को सर्च किया, अपने देश का कोई विश्वविद्यालय ऐसा नहीं है जिसने एक साल में 31 पायदान ऊपर चढ़ा हो, हम लोग हैं। मैंने 66वें नंबर पे थे, इस बार हम लोग 35वें नंबर पे हैं। और ये सिमैगो इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग जिसकी मैं बात कर रहा था, यहाँ अलग अलग कैटेगरी में वो रैंकिंग देते हैं, मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये UGC का इनिशिएटिव है जो हम लोग काम कर रहे हैं, और मैंने बताया था कि हम लोग एडमिशन के टाइम पे आपसे और आपके पेरेंट्स से एक एफिडेविट लेते हैं। उसके साथ साथ UGC क्या चाहती है कि आप अपने सभी स्टूडेंट से, चाहे वो पुरातन छात्र हैं चाहे वो आपके नए आने वाले छात्र छात्राएं हैं, सभी से ऑनलाइन इस तरह का एक अंडरटेकिंग, इस तरह की एक एफिडेविट टाइप, माने अंडरटेकिंग ही है ये, इसको ऑनलाइन सबमिट करना है, ये मैंडेट है। और सभी छात्र छात्राओं को इस तरह के पोर्टल पे जाके आपके डिपार्टमेंट इसमें आपको असिस्ट कर देंगे, वहाँ आपको ऑनलाइन ये अंडरटेकिंग फिल करनी है हर एक स्टूडेंट को इंडिविजुअल। उसका प्रोसीजर यहाँ पे बड़ी स्टेप्स मैंने दिखाए भी हैं,
स्टेप फर्स्ट है, स्टेप सेकंड है, माने आपकी इन्फॉर्मेशन के साथ साथ आपके पेरेंट्स की इन्फॉर्मेशन, आपके यूनिवर्सिटी और कोर्स की इन्फॉर्मेशन, यूजीसी रेगुलेशंस आपने पढ़ लिए हैं, जान लिए हैं, उनकी इन्फॉर्मेशन, कॉन्फिडेंशियल सर्वे आपसे वो कराते हैं। अब यहाँ देखिए, इसको थोड़ा सा आप ध्यान से भरेंगे, जो स्टेप फाइव है। कई बार आपकी यूनिवर्सिटी का डेटा खराब होने की संभावना रहती है, आप जल्दी में यहाँ यस भर देते हैं और आप ये ध्यान नहीं देते कि आपके साथ कभी रैंकिंग हुई है, तो आप यस लिखेंगे ओबियसली, बट अभी आप नए आए हैं तो अभी तो आपके साथ कुछ ऐसा नहीं, अब नहीं भी होगा ऐसा मेरा अपना आश्वासन है। तो यहाँ आप ध्यान से नो नो भरेंगे, आपके यस भरते ही वो आपसे पूछेगा इंसिडेंट क्या हुआ, और उसके बाद में हम लोग को भी फिर बताना पड़ेगा कि हुआ कि नहीं हुआ। तो यहाँ अगर इंसिडेंट नहीं है तो इसको बड़ा केयरफुली आप भरेंगे और नो नो आपको भरना स्टेप फाइव में। यही स्टेप्स मैंने यहाँ पे दिए हैं, रजिस्ट्रेशन आपको करना है, डाउनलोड करना है अपना फॉर्म, वेरीफाई करना है, उसी के यहाँ पे रेफरेंस नंबर आपको आएगा, वेरीफाई आप करेंगे और आप डाउनलोड कर लेंगे अपने अंडरटेकिंग, और नहीं आ रहा है तो दोबारा रेफरेंस आपका आ जाएगा, दोबारा आप रजिस्टर करेंगे। तो उस तरह की प्रक्रिया करते हुए आपको ये अंडरटेकिंग यूजीसी को देनी है। हमारी मॉनिटरिंग कंटिन्यूस रहती है, काउंसलिंग हमारी रहती है, आपकी साथ कुछ होता है हम लोग आपसे बात करते हैं, मेंटर मेंटी सिस्टम हम लोग के पास है विभाग में, वो भी आपसे हमेशा टच में रहते हैं, और अवेयरनेस प्रोग्राम जिसका पार्ट आज ये प्रोग्राम भी है, हम लोग ये भी ऑर्गेनाइज करते रहते हैं। वो सारी बातें मैंने यहाँ आपको लिखी है, और उसके अलावा यूजीसी का अपना आई वॉच है, वो भी अपना उन्होंने एक सेल नेशनल एंटी रैकिंग अवेयरनेस सेल एक बनाई हुई है, वो भी वहाँ से मॉनिटर करते रहते हैं, उनकी भी हेल्पलाइन है, उनके भी ईमेल्स हैं, उनका भी पोर्टल है, दोनों तरह से आपकी मॉनिटरिंग मैकेनिज्म आपका होता है। एक ये अभी यूजीसी का ही इनिशिएटिव है, नेशनल कंटेस्ट 2024, इसमें भी आप लोग पार्टिसिपेट करें, यहाँ भी एंटी रैकिंग महोत्सव से रिलेटेड और कुछ एक वीडियोज आप बना सकते हैं, आजकल आप रील्स बहुत बनाते हैं, कुछ वीडियोज बनाते हैं, उस तरह की अगर आपकी रील या वीडियो अच्छा है तो आपको प्राइज भी मिल सकता है, यहाँ भी आप पार्टिसिपेट करें, इसको भी आप एक बार देख लें। इस तरह के वीडियोस और रील्स अगर आप बनाते हैं, टीचर्स आपको मदद करेंगे और यूजीसी की वेबसाइट पर अपलोड करेंगे, उनको इवेल्युएट कराएंगे, उनकी अपनी जूरी होगी, उसके बाद आपको प्राइज भी वो अगर आपका अच्छा है काम तो मिल सकता है, तो यहाँ भी आप पार्टिसिपेट करें। एट लास्ट एक सेल्फी पॉइंट जो प्रोफेसर गौतम ने भी आपको बताया था, ये भी यूजीसी का मैंडेट है प्रचार प्रसार के लिए, कैन वी टेक अ पिक्चर टुगेदर, माने जूनियर सीनियर कुछ नहीं होते, सब साथी हैं, और इस प्रोग्राम में भी आज हम लोगों ने अपने पुराने छात्र और नए सभी को बुलाया है, और नयों का स्वागत भी हम इस माध्यम से करते हैं, आपका ओरिएंटेशन प्रोग्राम है, और पुरानों के लिए जिम्मेदारी भी ये देते हैं कि वो भी अपने जो नए छात्र छात्राएं हैं उनको एक हारमोनी के साथ, उनके साथ एक भाईचारे के साथ, ब्रदरहुड के साथ व्यवहार करें और अपने कैंपस में हारमोनी स्थापित करें। एट लास्ट मुझे बस यही कहना है, आर एम बींग ए फैमिली ऑफ चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी, कैंपस हारमोनी इज द स्लोगन फॉर दिस पर्टिकुलर प्रोग्राम, एंड जीरो रैंकिंग, वी आर नॉट सेइंग नॉट रैंकिंग, जीरो रैंकिंग हमारे यहाँ नहीं है, वही रहेगी, ऐसा संकल्प हम इस कार्यक्रम के माध्यम से ले सकते हैं। धन्यवाद, आप सभी बच्चों ने मेरी बात सुनी और मैडम वाइस चांसलर As esteemed faculty, dear friends, young students, बहुत सारी बातें आपको यूनिवर्सिटी के बारे में बता दी गई, क्या रैंकिंग है, रिसर्च क्या है, हम रैगिंग फ्री एनवायरनमेंट हैं, हमें बताइए फ्रेश स्टूडेंट्स कौन कौन से, रेज योर हैंड्स, काफ़ी है, गुड, ये अच्छी बात है। मुझे तो आपसे सिर्फ छोटी सी एक बात ये करनी है, आपने एडमिशन यहाँ लिया है तो ये आपकी फैमिली है, जो आपके सीनियर्स हैं वो आपके एल्डर ब्रदर सिस्टर्स हैं, टीचर्स आपके पेरेंट्स हैं, इतना सारा जो आपने भी लिस्ट देखी, आप लोग सबके पास आजकल तो दो दो मोबाइल होते हैं, एक गवर्नमेंट भी देती है, एक आपका पर्सनल होता है ना, कुछ कुछ बच्चे तो तीन तीन मोबाइल भी रखते हैं। आप सबसे पहला काम में ये करिए, प्रॉक्टरल बोर्ड के मेंबर्स के फ़ोन नंबर्स आपके पास होने चाहिए, वार्डन के नंबर होने चाहिए, हमारी यूनिवर्सिटी एडमिनिस्ट्रेशन में जिसके भी टेल फोन नंबर्स हैं आपके पास होने चाहिए। आपको कभी कोई समस्या हो तो आप अपने डिपार्टमेंट में सबसे पहले अपने टीचर्स से बात करें, आपके हेड ऑफ द डिपार्टमेंट से बात करें,
मुझे लगता नहीं कोई समस्या होनी चाहिए. समस्या तो एक माइंड सेट है. अगर हम सोचेंगे कि देर इज अ प्रॉब्लम तो देर इज अ प्रॉब्लम, एंड इफ देर इज नो प्रॉब्लम, हम सोचेंगे नहीं दिस सच एन ईजी टास्क, तो कभी कोई समस्या लाइफ में आनी ही नहीं. माई वे ऑफ लाइफ इज दैट टू बी, इफ वी थिंक देर इज अ प्रॉब्लम देन ओनली द प्रॉब्लम अराइज. तो आप लोग यहाँ पढ़ने आए हैं, इस विजन को तो क्लियर है ना, पढ़ने आए ना कैंपस में. पढ़ने के लिए क्या चीजों की जरूरत होती है? आप नॉलेज एनहांसमेंट के लिए आए हैं, राइट? आप यहां से थोड़े समय के लिए आए हैं, 3 साल 4 साल पीएचडी करेंगे थोड़ा और बहुत. तो ये जो आपका समय है ना, ये कभी जिंदगी में लौट के नहीं आएगा, नेवर. अगर आपने इस समय का सही उपयोग किया तो स्काई इज द लिमिट. और दिन बहुत जल्दी निकलते हैं बच्चों, सर्दियां आ रही है ना, सुबह क्लास में गए, थोड़ा देर से सो के उठे, एज यूजुअल टेंडेंसी ऑफ स्टूडेंट्स, एक आध पीरियड मिस किया, कैंटीन में थोड़ी ज्यादा देर बैठ के एक क्लास और मिस कर लिया, कभी कोई सीनियर से थोड़ी और बात कर ली और शाम हो गई. वॉट यू अचीव्ड एट द एंड ऑफ द डे शुड बी नोन टू यू. आज हमने दिन में क्या किया हमको ये बात पता होनी चाहिए. अगर हमने कुछ नहीं किया तो हमको ये भी पता होना चाहिए मैंने आज कुछ नहीं किया. ऑनेस्टली हमको पता होना चाहिए आई डिड नथिंग टूडे, आई एंजॉयड, आई स्लेप्ट, मैंने गाने सुने, मैंने मोबाइल में खेला. तो क्या ये करने आए हैं हम, हमें अपने आप से ही पूछना है. सी आप लोग जिस जगह हो ना, हम लोग के टाइम बहुत सिनेरियो फर्क था. हमारी बाद की जनरेशन आपके पास बैठी हो और आप हमारी थर्ड जनरेशन हो. हमारे टाइम पे मोबाइल नहीं, टीवी नहीं, फ्रेंड्स नहीं, टेलीफोन्स नहीं. एक सिंगल टेलीफोन होता था जो पेरेंट्स के कमरों में रखा होता था, वहां से घुमा घुमा के फोन करके पूछना पड़ता था कि आप बात कर लें इस टेलीफोन पर, हमें 5 मिनट अपने फ्रेंड से ये पूछना है. दैट वॉज माई टाइम. सो वी हैड एम्पल टाइम. हम लोग एक फोन हफ्ते भर में कर पाते थे. क्यों? कि हमको पता होता था कि ये फोन हमारे पेरेंट्स के लिए है और इस फोन को करने के लिए कितने पैसे लगते हैं. और सब जॉइंट फैमिलीज होती थी तो बहुत सारे भाई बहन होते थे. अगर सभी लोग फोन करते रहेंगे तो पेरेंट्स बोलेंगे इतने पैसे हम लोग क्यों दें, चाहे बहुत बड़े घर के लोग हों चाहे छोटे घर के लोग. मैं आपको ये बताना चाह रही हूँ कि हम लोग उस वक्त ऐसे पढ़े. आज आपके पास गूगल है, गूगल महाराज जिसको हम बोलते हैं, आपको बैठे बैठे जो इन्फॉर्मेशन चाहिए आप ले लेते हो. हम लोगों को वो इन्फॉर्मेशन ढूंढने के लिए लाइब्रेरी जाना पड़ता था, लाइब्रेरी में वो किताब नहीं मिलती थी, फोटोस्टेट मशीन नहीं होती थी. तो हम लोग टेक्स्ट बुक से पढ़ के रजिस्टर पे लिख के बाहर निकलते थे. हमारा वो समय था. ब्लेस्ड जनरेशन, नेक्स्ट जनरेशन आई, आपका नेक्स्ट जनरेशन आई, सब कुछ आपके पास है. आपको गवर्नमेंट ने भी इतनी सुविधा दे दी है कि आपको सब चीजें दी जा रही. तो उस सुविधा से हम क्या नहीं कर सकते, हमें ये सोचना है. और हमें ये सोचना है कि आज अगर हमने दिन में कुछ नहीं किया तो 365 डेज में से 364 हो गया. 364 में से इतने संडेज हैं जहां पे हम अपने टीचर से नहीं मिल पाएंगे, इतनी हॉलीडेज हम नहीं मिल पाएंगे. मैं कट शॉर्ट करके बोलती हूँ, 250 दिन होता है आपके पास साल में. उस 250 दिन में हमने 50 दिन वैसी बंक मारा, आप लिख लो आप लोग मारोगे 200 दिन होते हैं आपके पास. उस 200 दिन में आप 5 घंटे पढ़ते हो. डू द कैलकुलेशन योरसेल्फ. आप सोचो कितना कम समय आपके पास होता है साल भर में. आपकी कैलकुलेशन ये टिप्स पे होनी चाहिए कि इतने आवर्स फॉर स्टडी, फॉर स्टडी नहीं, फिर दीज आवर्स फॉर नॉलेज जनरेशन. हमको जिसमें न्यूज़पेपर भी पढ़ना है, देश विदेश में क्या हो रहा है ये हमारी जानकारी में होना चाहिए. हम अगर सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक्स पढ़ने आए तो हम सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक्स नहीं पढ़ेंगे. हमको ये पता होना चाहिए कि सीसीएस यूनिवर्सिटी में कौन सा कंपटीशन कहाँ हो रहा है, कहाँ स्पोर्ट्स ग्राउंड में हमारी जरूरत है, हम क्या खेल सकते हैं. हमें उसके लिए भी समय निकालना है. एवरी स्टूडेंट शुड प्ले. मेरा मानना है सबको खेलना चाहिए. अभी मैं वार्डन से बैठे बैठे यही बात कर रही थी कि आप 2 घंटे 3 घंटे स्पोर्ट्स में सब बच्चों को भेजिए. कुछ भी खेलना नहीं आता है तो भी सीखिए.
that will give you so much of mental energy. आप खेलेंगे, आप हंसेंगे, आप इंटरैक्ट करेंगे, बड़े अपने सीनियर्स से बात करेंगे. आप नहीं खेल पाएंगे, अच्छी बात है, हम सीख तो सकते हैं ना. आपकी एक एक्सरसाइज होगी. आप अपने वार्डन से बात करिए कि आपके जो क्लब्स हैं, आपको सब क्लब में ज्वाइन करिए, स्पोर्ट्स क्लब में ज्वाइन करिए. सुबह सुबह योगा होता है, योगा जाके करिए. योगा बूढ़े लोगों के लिए नहीं बना है, हम लोग से ज्यादा आपके लिए बना है. आप लोगों को ज्यादा जरूरत है आजकल योगा की, क्यों इतना सारा दिमाग में हम लोग कचरा भर लेते हैं ना दिन भर मोबाइल पे देखने के लिए, तो उसको इरेज करने के लिए हमको मेडिटेशन करना चाहिए. तो मुझे आप लोगों से सिर्फ यही कहना है बच्चों, आपके पेरेंट्स ने बहुत उम्मीदों से आपको यहाँ भेजा है. कुछ पेरेंट्स की फीस भी मुश्किलों से वो आपको दे पाते होंगे अपने बच्चों के लिए. तो ये जो समय है ना 3 साल का आपके पास, ये आपकी जिंदगी बहुत बना भी सकता है, बहुत बिगाड़ भी सकता है. चॉइस इज योर्स. आप सिर्फ थोड़ा थोड़ा करके सिर्फ बुकिश नॉलेज लेके एक 70% से पास हो सकते हैं, मेरी नजर में उसकी कोई वैल्यू नहीं है. मेरी नजर में उस बात की वैल्यू है कि अगर सब्जेक्ट मेरा पैशन नहीं बना तो कोई फायदा नहीं है मुझे वो सब्जेक्ट पढ़ने से. आई गो दैट वे ओनली. और मुझे वो सब्जेक्ट नहीं समझ में आ रहा तो मैं अपने टीचर का माथा खा लूंगी, अरे मुझे ये समझाओ जब तक मुझे समझ नहीं आएगा. देन ओनली आई जनरेट द इंटरेस्ट. नो, अगर हमें अपने टीचर्स को ही अपने फ्रेंड्स नहीं बनाया, हमने अपनी बुक्स को ही हमने अपना फ्रेंड्स नहीं बनाया, तो हमारे ये जो स्टूडेंट्स का समय है, आपका जो समय है, ये एकदम आप ऐसे ही निकाल दोगे. नौकरियां सबको मिल जाती है, मैंने बताया पढ़ लिख का फर्स्ट डिवीजन सबकी आ जाती है. आज का समय ऐसा है, आपके इंटरनल असेसमेंट्स होते हैं, आपकी बैक आती है, उसमें पास हो जाते हो, आप टॉप कर लेते हो. देन वॉट, आर यू अ गुड ह्यूमन बींग? यू हैव टू बिकम अ ह्यूमन बींग फर्स्ट, जिसके लिए आपको सब कुछ समझना पड़ेगा, सब कुछ सीखना पड़ेगा. आप एक मोटिवेटेड स्टूडेंट की तरह हो कि सेल्फ मोटिवेट करें, सराउंडिंग्स को मोटिवेट करें, मतलब एक वाइब्रेंट एटमॉस्फेयर हो, खुश रहें, स्माइल फेस पर हो. मतलब आप जितना खुश रहेंगे, जितना फैमिली की तरह रहेंगे, जितना ओपन रहेंगे, जितनी अपनी बातें शेयर करेंगे, उतना ही आपको लाइफ में सक्सेस पाथ इजी होगा आपका. सी, इफ आई डोंट नो एनीथिंग, मैं कई बार मैं दे आर माय मेंटर्स, जितने टीचर पूछे तो भाई क्या है, मुझे तो नहीं समझ आ रही, मुझे आज की डेट में बहुत बातें समझ नहीं आती. नहीं आती तो नहीं आती, व्हाट्स रॉन्ग इन इट? नथिंग रॉन्ग इन इट. मुझे जितना समझ आ रहा है, मुझे नहीं समझ नहीं आ रहा, मुझे कोई शर्म की बात नहीं. That should be the simplicity in your nature. हमें ये आता है, हमें ये नहीं आता. नहीं आता तो हम सीख लेंगे. और लाइफ तो एंडलेस है ना, मतलब जब तक मरेंगे नहीं, जब तक सीखते ही रहेंगे कुछ ना कुछ. आप ही लोग से बहुत कुछ सीखते हैं, हम तो आजकल बच्चों से बहुत सीखते हैं. बच्चों से हम ये सीखते हैं बिना पढ़े लिखे फर्स्ट डिविजन आ जाती. मैं तो ये सीखती हूँ आजकल बच्चों से, मतलब इफ आई टॉक टू देम, सब्जेक्ट पता नहीं, टेक्स्ट बुक के नाम पता नहीं, मार्कशीट देखो फर्स्ट डिविजन, समझ ही नहीं आता कहाँ से फर्स्ट डिविजन ला रहे तुम लोग. एक रात पढ़ पढ़ के ले आते क्या बच्चों? थोड़ा थोड़ा पढ़ा, क्वेश्चन पेपर आउट हो गया या इम्पोर्टेंट पता चल गया, पढ़ा और पास हो गए. देखो, पास होना, टॉप करना, सब अपनी जगह है. हमें हर चीज की नॉलेज होनी चाहिए. सोते से भी हमसे पूछा जाए कि नाउ व्हाट इज फोटोसिंथेसिस, या व्हाट इज फिजियोलॉजी, व्हाट इज एनाटॉमी, व्हाट इज हाउ द लिवर फंक्शंस, एंड व्हाट इज द रोल ऑफ किडनी, हम सोते में भी बता दें. तो वो तो हमारी पढ़ाई है और हमको वही करना चाहिए. तो टाइम मैनेजमेंट नंबर 1, वेरी इंपॉर्टेंट. नंबर 2, टू बिकम अ गुड ह्यूमन बीइंग यू शुड नो एवरीथिंग. योर इनर शुड स्पीक, नहीं हम ये करने से और बेहतर इंसान हो सकते हैं. नंबर 3, एक दिन में एक अच्छा काम करिए. डिसाइड कर लीजिए अपनी लाइफ में कि बिफोर यू गो टू बेड
एक कोई भी छोटा सा अच्छा काम करिए जो आपको अच्छा लगता हो। आपने किसी की हेल्प करी, आपने पेरेंट्स से अच्छे से बात करी, आपने कुछ भी अच्छा किया, एक अच्छा काम जरूर अपने जिंदगी में एक दिन में करिए जो आपको अच्छा लगता हो। यू थिंक दिस इज गुड एंड दिस इज गुड फॉर मी, फॉर माई फैमिली एंड फॉर द नेशन एंड फॉर द इंस्टीट्यूशन, फॉर द पेरेंट्स, एक अच्छा काम करिए। ये छोटी छोटी बातें अगर आप लोग लाइफ में अपना इनकल्केट करेंगे ना तो दे विल हेल्प यू अ लॉट। स्पोर्ट्स के साथ जुड़िए, म्यूजिक के साथ थोड़ा सा जुड़िए, यहाँ पे म्यूजिक क्लब भी होना चाहिए, है ना? तो बनाओ आज ही। अब डिपार्टमेंट अभी म्यूजिक का नहीं खुला है तो कुछ म्यूजिक क्लब तो हो ही सकता है। मैडम साहित्यिक सांस्कृतिक परिषद आप है ना, एक आप लाइक किसी को गिटार सीखना है या सितार सीखना है तो हम लोग इतना एफोर्ड तो कर ही सकते हैं ना, एक लगा के एक म्यूजिक क्लब भी हम लोग सोचते हैं, चलिए बात निकल के आई तो होना चाहिए। तो आप लोग पढ़ने के साथ साथ अपनी पर्सनालिटी को इम्प्रूव करेंगे और लाइब्रेरी में ज़रूर जाएंगे, टेक्स्ट बुक्स से पढ़ेंगे, राइट? नोट्स बनाइए खुद के, सीनियर के नोट्स लेने से कोई फ़ायदा नहीं है, सीनियर ने अपने दिमाग से बनाए, आप अपने दिमाग से बनाएंगे। सारे सीनियर्स के नोट्स लिए, फोटो स्टेट कराए, पेपर तैयार, बढ़िया, उसको पलटो और एग्जाम दे आए, है ना? ऐसे कर रहे ना आजकल के बच्चे, सीनियर एक दो सीनियर को बटा लिया, बढ़िया से अपने नोट्स दे दो, ऐसे नहीं। आप अपने नोट्स बनाइए, आपके अपने नोट्स जब आप बनाओगे ना आप देखना कितना कितना डिफरेंस होगा उसमें। टेक्स्ट बुक से पढ़िए, पांच पांच दस दस टेक्स्ट बुक्स हर सब पेपर की आपको याद होनी चाहिए कि भाई ठीक है आज हमने फिजियोलॉजी पढ़ी तो हमने इस टेक्स्ट बुक से पढ़ी, इसका टाइटल ये था, इसका ऑथर ये था, तब तो मज़ा है पढ़ाई का, हमें ये सब बातें पता होनी चाहिए। अगर हमने ये थोड़ी थोड़ी बातें सीखना शुरू कर देना तो आप लोग बहुत राइज करोगे, अच्छे से आगे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स निकालोगे और आपको खुद को अपने अंदर से बहुत सेटिस्फैक्शन फील होगा। एंड वंस यू आर सेटिस्फाइड विद योरसेल्फ यू विल डू वंडर्स, सो यू हैव टू सीक दैट यू आर सेटिस्फाइड विद योरसेल्फ। ठीक है, आज मुझे लगता है भाषण ज़्यादा हो गया, लेकिन चूंकि फर्स्ट ईयर के बच्चे बहुत सारे थे उनके पास एक अभी एक पाथ है जिस पर उनको चलना है, तो ये सब बातें अगर आपको अच्छी लगती हैं तो आप जोड़िए अपने आप से, आपको लगता है इसमें ठीक नहीं है तो पूछिए, मुझसे पूछिए आके क्या गलत था इसमें। सी द सेल्फ एक्सपीरियंस जो होता है ना बहुत इम्पॉर्टेंट होता है। हम लोग भी, मैं आपको एक अपना एक छोटा सा एग्जांपल शेयर करूंगी, आई एम अ गोल्ड मेडलिस्ट ऑफ जूलॉजी, ठीक है? मुझे कभी नहीं पता था कि मेरी फर्स्ट डिविजन भी आएगी, टू बी वेरी ऑनेस्ट। मैं इतने कैजुअली अपनी पढ़ाई लिखाई करती थी, मतलब पढ़ लिया तो पढ़ लिया, टेक्स्ट बुक पढ़ रही हूँ तो पढ़ रही हूँ, नहीं तो हाथ में एग्जाम है टेक्स्ट बुक हटा के न्यूज़पेपर ही पढ़ना शुरू कर दिया तो न्यूज़पेपर ही पढ़ रही हूँ, पता चला कल एक पेपर है, तो मतलब आई यूज्ड टू बी वेरी कैजुअल इन माय लाइफ। फिर क्या हुआ जब फर्स्ट ईयर में मैंने देखा अरे सब बच्चे तो बहुत पढ़ते हैं हम कम पढ़ते हैं, तो हमको लगा कि नहीं इफ आई एम हियर मुझे कुछ ना कुछ तो मैं चेंज लाना पड़ेगा, मुझे ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा। ऐसे सोचते सोचते मैं लाइब्रेरी में मैंने बैठना शुरू किया, मैं लाइब्रेरी में बैठूं मुझे लगे इतनी मोटी मोटी किताबें कौन पढ़ेगा, इससे अच्छा तो ठीक है थोड़ा थोड़ा पढ़ लो, थोड़ा नोट्स ले लो और उसके बाद देखेंगे। बट सडनली मैं बैठे बैठे एक वो होती ना चिड़िया, चिड़िया को मैंने ऑब्जर्व किया, एक दिन का उठाती थी ले जाती थी, फिर एक दिन का उठाती थी ले जाती थी, वो गिर जाता था टूट, देखा एक चिड़िया इतनी से घोंसला बनाने के लिए कितनी मेहनत कर रही है। तो क्या हम एक टेक्स्ट बुक नहीं पढ़ सकते अपनी परीक्षा के पहले पूरी? द डे दैट डे आई डिसाइडेड अगर मुझे पेपर देना है आई विल रीड एवरी पॉसिबल टेक्स्ट बुक, एंड दैट हैबिट ऑफ रीडिंग आई स्टार्टेड रीडिंग अ लॉट। फिर मैं टेक्स्ट बुक्स के बिना मुझे मजा ही नहीं आता था, धीरे धीरे ऐसे हो गया कि जब तक टीचर ने पढ़ा दिया तो उसको मैं पढ़ती थी, पढ़ के जाती थी क्लास में पहले से कि नहीं आई शुड नो, अगर ब्लड का कुछ टॉपिक पढ़ाना है तो मैं पूरा ब्लड सीसी चैटर्जी की किताब से पढ़ के समझ के मैं क्लास में जाऊंगी, सो दैट आई अंडरस्टैंड बेटर। एंड स्लोली एंड स्टेडली ये हो गया, स्टार्टेड डेवलपिंग
हर किताब मुझे पढ़ना है, फिर पढ़ के मुझे नोट्स बनाने की आदत पड़ी एंड दैट वाज द ओनली रीजन आई गॉट गोल्ड मेडल. अदरवाइज मैं फर्स्ट डिवीजन से पास होके खत्म. गोल्ड मेडल आने से कुछ ज़्यादा नंबर मिल गए तो लेक्चरर बन गए भाई. फिर लेक्चरर में मेहनत की तो धीरे धीरे वीसी बन गए. गलती से बने जैसे बने बट बने. तो मेरा ये कहना है मेहनत का कोई तोड़ नहीं. आप जितनी मेहनत करेंगे आप उतना ही सीखेंगे. स्टार्ट वर्किंग वेरी हार्ड फॉर योरसेल्फ विथ टाइम मैनेजमेंट. दैट इज द ओनली वे टू सक्सेस. नथिंग बियॉन्ड दैट. ठीक है. थैंक यू एंड आई थैंक दिस एंटायर डायस फॉर इनवाइटिंग मी हियर. और अभी कंटिन्यूस बहुत सारी मीटिंग्स हैं मुझे. आई थिंक आई शुड गो. बहुत लंबा समय हो गया है ना. आप लोग कंटिन्यू करिए अपने को एंड नहीं आप कंटिन्यू करोगे तो किसके ऊपर बोलना. पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड़ उत्कल बंगा विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्चल जगति तरंगा तब शुभ नामे जावे तब शुभ आशीष मांगे गाए तब जय गाथा जन जन मंगल दायक जय हे भारत भाग्य विधाता जय हे जय हे जय हे जय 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 हे. थैंक यू एवरीवन.